छींक आने से हमें अल्हम्दुलिल्लाह क्यों कहना चाहिए कि आपको पता है? चलिए बताते हैं और इसमें साइंस क्या कहती है वह भी आपको बताते हैं। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जब तुम में से कोई छींके तो उसे कहना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की प्रशंसा। सुनने वाले को यथा मुकल्ला। हम लोग जब सीखते हैं कुछ ही सेकंड के लिए हमारा दिल रुक जाता है और उसके बाद फिर से शुरू होता है। यही वजह है कि मेडिकल साइंस इस बात को दावा करती है हम लोग जब सीखते हैं तो हमारे नाक के साथ इस सेकंड में 1 लाख बीजाणु या बैक्टीरिया निकलते हैं।